बॉस कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, कुछ शेयर करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो सुनील बॉस, प्लीज़ पिक अप द कॉल। किसी को कुछ बात करना है, कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए। और आप कहाँ पर बिजी हो? कोई आपको कब से कॉल कर रहा है और बात करना चाहता है। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो सुनील जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।